वेलकम ऑल, गुड मॉर्निंग। ओके, सॉलिड स्टेट जो है उसका आगे का पार्ट लेंगे। एक्सरे डिफ्रैक्शन फ्रॉम क्रिस्टल्स, एक्सरे डिफ्रैक्शन फ्रॉम क्रिस्टल्स। In classical electromagnetic theory, the intensity of electromagnetic radiation is proportional to the square of the amplitude of the wave. Understand? In classical electromagnetic theory, the intensity of electromagnetic radiation is proportional to the square of the amplitude of the wave. The wave interfere with each other, forming constructive and destructive interferences. The phenomenon of diffraction is the interference caused by an object in the path of waves and the pattern of varying intensity that results is called the diffraction. Understand? So the scientist William Röntgen, he can discovered X-ray. Later on, Max von Leue, he can suggested that they might be diffracted when passed through a crystal. The scientist William Röntgen, he discovered X-ray, and later on Max von Leue, he can suggested that they might be diffracted when passed through a crystal. Like when X-rays will pass through the crystal, it is observed that they will be diffracted. The reason for this suggestion was that the wavelength of X-ray was of about the same order as the interatomic distance in a crystal. Kya reason hai? Why the X-ray will be diffracted when they can pass through a crystal? So the reason for this suggestion was that the wavelength of X-ray was of about the same order as the interatomic distance in the crystal. W.L. Bragg suggested to use the crystal as a reflecting grating. The scientist W.L. Bragg, he can suggested to use the crystal as a reflecting grating. We can see the Bragg's equation. This W.L. Bragg, he's a scientist, he can give one equation. N lambda is equal to 2d sin theta. Or which equation hai, N lambda is 2d sin theta, is known as the Bragg's equation. Usko kya kehte hai? Bragg's equation aisa kehte hai. So Bragg's you can derive an equation to show the relationship between wavelength of X-ray and interplanar distance d. Bragg ne equation diya hai, ek equation derive kiya hai ki he can show that relationship between wavelength of X-ray yani ki lambda and interplanar distance d, yani ki ye jo crystal plane hai inme ka jo distance hai d, उसके बारे में एक रिलेशन दिया है। दैट रिलेशन इज नथिंग बट एल लैम्डा इज इक्वल टू 2d sin थीटा। और वो जो इक्वेशन उसको क्या कहते हैं? ब्रैग्स इक्वेशन ऐसा कहते हैं। एक डायग्राम है, सपोज दिस हॉरिजॉन्टल लाइंस, ये जो आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइंस दिख रहे हैं पी क्यू एंड आर, ठीक है, दिस हॉरिजॉन्टल लाइंस रिप्रेजेंट नंबर ऑफ क्रिस्टल प्लेन्स। ये क्या रहेंगे? नंबर ऑफ क्रिस्टल प्लेन्स रहेंगे। And these are which are parallel with one another. ये कैसे है? Parallel. This is parallel with one another. And the distance between these two successive plane, ये जो दो successive plane है, इनमें का distance कितना रहेगा? Say d, है ना? D रहेगा. ये distance या फिर ये distance q and r में का ये d रहेगा. ठीक है? Here we can consider that the horizontal lines. यानी कि ये जो horizontal line है, इनको क्या कहना है? Number of क्रिस्टल प्लेन्स, नंबर ऑफ क्रिस्टल प्लेन्स कहेंगे। ठीक है,
एंड दीज आर पैरेलल विद वन अनदर, ये कैसे है पैरेलल रहेंगे विद वन अनदर, और इनमें का जो डिस्टेंस रहेगा दिस क्रिस्टल प्लेन में का वो कितना रहेगा, डी रहेगा, जिसका अपन कहते हैं इंटर प्लेनर डिस्टेंस डी, है ना, उसको जिसको डी डी से डिनोट करेंगे. तो फिर एक्सरेज आर अलाउड टू फॉल ऑन द क्रिस्टल, ये इंसिडेंट बीम ऑफ एक्सरे है. तो दिस वे दिस एक्सरे विल बी अलाउड टू फॉल ऑन द क्रिस्टल, देन व्हाट हैपेंस, ये जब एक्सरे क्रिस्टल पर जाकर गिरेंगे, ये क्रिस्टल प्लेन है पी क्यू आर, तो जब एक्सरे ये क्रिस्टल पर गिरते हैं देन व्हाट हैपेंस, क्या हो जाएगा. यस, व्हेन एक्सरेज आर अलाउड टू फॉल ऑन द क्रिस्टल देन सम एक्सरेज आर रिफ्लेक्टेड फ्रॉम फर्स्ट क्रिस्टल प्लेन, क्या होता है ये एक्सरे जब क्रिस्टल प्लेन पर गिरते हैं तो सम एक्सरेज आर रिफ्लेक्टेड फ्रॉम फर्स्ट क्रिस्टल प्लेन, फर्स्ट क्रिस्टल प्लेन से रिफ्लेक्ट होते हैं विद द सेम एंगल ऑफ इंसिडेंट थीटा, ये एंगल ऑफ इंसिडेंट है थीटा है, तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी कितना रहेगा, सेम रहेंगे थीटा रहेगा. बट सम एक्सरेज आर एब्जॉर्ब, इसमें से क्या होता है कुछ एक्सरेज भी एब्जॉर्ब किए जाते हैं एंड रिफ्लेक्टेड फ्रॉम सेकेंड क्रिस्टल प्लेन, ये क्या हो गया फर्स्ट ने ऑब्जर्व किया तो सेकेंड पर जाकर गिर गए, तो दे वुड बी सम एक्सरेज वुड बी एब्जॉर्ब एंड रिफ्लेक्टेड फ्रॉम सेकेंड क्रिस्टल प्लेन, सेकेंड क्रिस्टल प्लेन से क्या हो गया इनका रिफ्लेक्शन हो गया. अंडरस्टैंड, समझ में आया क्या इतना दिस बेसिक पार्ट. हियर वी कैन कंसिडर दिस पी क्यू आर, ये क्या है क्रिस्टल प्लेन है एंड दिस आर पैरेलल विद वन अनदर, है ना, ये कैसे है पैरेलल है विद वन अनदर, और इनमें का जो डिस्टेंस रहेगा वो कितना रहेगा डी, दो प्लेन जो है उनमें का सक्सेसिव जो डिस्टेंस रहता है वो डी रहता है, स्मॉल डी, इसको कहते हैं इंटर प्लेनर डिस्टेंस. तो व्हेन एक्सरेज आर अलाउड टू फॉल ऑन द क्रिस्टल, ये इंसिडेंट बीम ऑफ एक्सरे, जब एक्सरे ये क्रिस्टल पर जाकर गिरेंगे तब क्या हो जाएगा, तो सम एक्सरेज इसमें के कुछ जो एक्सरेज रहेंगे आर रिफ्लेक्टेड फ्रॉम फर्स्ट क्रिस्टल प्लेन, ये रिफ्लेक्टेड बीम ऑफ एक्सरेज, इसमें के कुछ एक्सरेज ये क्रिस्टल प्लेन पर गिरेंगे और इनका रिफ्लेक्शन हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंट थीटा और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन थीटा क्या रहेगा, सेम रहेगा. लेकिन सम एक्सरेज आर एब्जॉर्ब, सम एक्सरेज क्या हो जाते हैं एब्जॉर्ब किए जाते हैं एंड दे रिफ्लेक्टेड फ्रॉम सेकेंड क्रिस्टल प्लेन, और उनका जो रिफ्लेक्शन है वो सेकेंड क्रिस्टल प्लेन से होता है. ठीक है, हियर वी कैन ड्रॉ ए परपेंडिकुलर, ये दिस ओ दिस इज नॉट ओ, ये एन है, तो वी कैन ड्रॉ दिस परपेंडिकुलर ओ एन, ये क्या करना है परपेंडिकुलर ओ एन डालना है एट ए पॉइंट ऑन द क्रिस्टल प्लेन थ्रू विच एक्सरेज आर रिफ्लेक्टेड, जहाँ से एक्सरेज रिफ्लेक्ट हो गए हैं वहाँ से ये ओ एन जो है वो अपने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है. Also draw OL and this OM, OL or OM, perpendicular on incident, ये क्या है incident beam है, on incident and reflected X-rays respective. OL ये perpendicular रहेगा incident beam पर, OM जो है वो perpendicular रहेगा reflected beam पर. ठीक है, the X-rays which are reflected from second crystal plane, अब एक्सरेज जो है वो क्रिस्टल पर गिरे उनका रिफ्लेक्शन हो गया, बट द एक्सरेज विच आर रिफ्लेक्टेड फ्रॉम सेकंड क्रिस्टल प्लेन ट्रैवल ए मोर डिस्टेंस देन द एक्सरेज विच आर रिफ्लेक्टेड फ्रॉम फर्स्ट क्रिस्टल प्लेन. जो एक्सरेज ये सेकंड क्रिस्टल पर जाकर गिरे है उन्होंने थोड़ा ज्यादा डिस्टेंस ट्रैवल किया है, अंडरस्टैंड, देन फर्स्ट, सपोज दिस इज फर्स्ट, यानी कि इसमें के कुछ जो एक्सरेज है ये फर्स्ट क्रिस्टल प्लेन पर गिर गए इनका रिफ्लेक्शन हो गया, कुछ एक्सरेज क्या हो गए एब्जॉर्ब हो गए सेकंड क्रिस्टल पर प्लेन पर जाकर गिरे उनका रिफ्लेक्शन हो गया. तो व्हाट हैपेंस हियर, द एक्सरेज व्हिच आर रिफ्लेक्टेड फ्रॉम सेकंड क्रिस्टल प्लेन, जो एक्सरेज सेकंड क्रिस्टल प्लेन से रिफ्लेक्शन हो गया है दे कैन ट्रैवल ए मोर डिस्टेंस, उन्होंने ये थोड़ा ज्यादा डिस्टेंस ट्रैवल किया है, अंडरस्टैंड, दे कैन ट्रैवल ए मोर डिस्टेंस देन एक्सरेज व्हिच आर रिफ्लेक्टेड फ्रॉम फर्स्ट क्रिस्टल प्लेन. द डिफ्रैक्शन इन द पाथ लाइन, the diffraction in the path line of the waves reflected from first two planes is given as, तो अब इनमें का जो diffraction जो रहेगा diffraction of path line जो रहता है उसको अपन denote करते हैं del से, जिसको अपन कहते हैं path difference del,
ठीक है, पार्ट डिफरेंस कितना ज्यादा डिस्टेंस ट्रैवल किया है फिर सेकंड क्रिस्टल प्लेन ने, वी कैन ड्रॉ दिस परपेंडिकुलर, यहाँ तक दोनों भी सेम है राइट, यहाँ से दोनों भी ये यहाँ से सेम है, एल एन प्लस एन एम इतना डिस्टेंस ज्यादा जो है वो सेकंड क्रिस्टल ने ज्यादा ट्रैवल किया, एल एन यहाँ से यहाँ तक प्लस एन एम दिस डिस्टेंस दे कैन ट्रैवल मोर, तो दिस पार्ट डिफरेंस इज डिनोटेड बाय द सिंबल डेल, ठीक है, पार्ट डिफरेंस डिनोटेड बाय द सिंबल डेल, डेल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा फिर एल एन प्लस एन एम, दैट इज पार्ट डिफरेंस इज नथिंग बट एन लैम्बडा, पार्ट डिफरेंस जो रहता है उसको अपन कैसे डिनोट करते हैं, एन लैम्बडा से डिनोट करते हैं, तो यहाँ पर ये जो डेल है इसके बजाय क्या रख दो एन लैम्बडा, तो एन लैम्बडा इज इक्वल टू एल एन प्लस एन एम, एल एन प्लस एन एम, दिस इक्वेशन नंबर टू, वेयर एन इज एनी होल नंबर, यहाँ पर ये जो स्मॉल एन जो है वो क्या रहता है होल नंबर रहता है, जैसे 1, 2, 3, 4, और लैम्बडा यानी कि क्या रहता है वेवलेंथ रहता है, बट इफ यू ऑब्जर्व द डायग्राम, अगर आप डायग्राम ऑब्जर्व करेंगे तो आपको क्या नजर आएगा, देर आर टू ट्राइंगल्स, यहाँ पर दो ट्राइंगल्स है, ठीक है, दिस ट्राइंगल ओ एल एन, ट्राइंगल ओ एल एन ये ट्राइंगल बन गया राइट, यहाँ पर जो एंगल है 90 करेंगे ये परपेंडिकुलर ड्रॉ करने से, दिस एंगल विल बी 90, और ये जो दूसरा एक ट्राइंगल है ट्राइंगल ओ एम एन, ये दोनों भी ट्राइंगल कैसे रहेंगे, सिमिलर रहेंगे, क्योंकि इन दिस ट्राइंगल, अगर ये आप ट्राइंगल देख रहे हैं सपोज, ठीक है, इसको थोड़ा सा रोटेट करके देख लो, ये होगा उसका बेस एल एन, ठीक है, ये दिस विल बी हाइट ओ एन, और ये जो एंगल है ठीक है इसके सामने की ये जो साइड दिस साइड ओ एन इज नथिंग बट हाइपोटेनियस, ये क्या है हाइपोटेनियस है, ठीक है, इट इज नोन एज कर्व, इन मराठी इट इज नोन एज कर्व, आई थिंक इन उर्दू इट इज नोन एज विद, ठीक है, तो वैसे ही ये ट्राइंगल देख लो ओ एम एन, ओ एम एन यहाँ पर भी क्या रहेगा, दिस एम एन इज नथिंग बट बेस, एम एन क्या है बेस है, ये हाइट हो गई जिससे एंगल 90, ये जो एंगल रहेंगे 90 रहेंगे, और ये जो है सामने की जो साइड रहेगी इट इज हाइपोटेनियस, तो ये दोनों भी ट्राइंगल आप अगर देखेंगे तो दोनों भी ट्राइंगल में कॉमन क्या है, हाइपोटेनियस इज कॉमन, दोनों का हाइपोटेनियस कैसा है कॉमन है ओ एन, ठीक है, एंड बोथ ट्राइंगल दोनों भी ट्राइंगल आप अगर देखेंगे तो दे विल बी 90 डिग्री, देयरफॉर वी कैन से दैट दिस टू ट्राइंगल्स विल बी सिमिलर, ये दोनों भी ट्राइंगल कैसे सिमिलर है, तो इसलिए वी कैन से दैट ट्राइंगल ओ एन एन ओ एल एन इज इक्वल टू ट्राइंगल ओ एम एन, ठीक है, अगर दोनों ट्राइंगल सेम है तो ऑटोमेटिक क्या हो जाता है, दोनों के साइड भी सरीके रहेंगे, दोनों के एंगल भी सरीके रहेंगे, ठीक है, और नो डाउट यहाँ पर दोनों का जो हाइपोटेनियस जो है ओ एन वो तो कॉमन ही है, तो वी कैन से दैट एल एन इज इक्वल टू एन एम, अगर दोनों ट्राइंगल सेम है तो क्या रहेगा फिर एल एन बराबर क्या रहेगा एन एम रहेगा, ठीक है, और ये अगर आप इक्वेशन नंबर टू में रख देते हैं कि ये दोनों भी अगर सेम है, ये इक्वेशन में क्या हो जाता है, देखो दे बोथ द ट्रायंगल्स विल बी सिमिलर, ट्रायंगल ओ एल एन इज इक्वल ट्रायंगल ओ एम एन, एंड दैट्स व्हाई एल एन इज इक्वल टू एन एम, ये अगर इक्वेशन नंबर टू में रख देते हैं, ये इक्वेशन टू है, एन लैम्बडा इज इक्वल टू एल एन प्लस एन एम, एन एम यानी कि क्या है एल एन है, तो एल एन प्लस एल एन कितना हो गया फिर एन लैम्बडा इज इक्वल टू टू एल एन, एल एन प्लस एल एन यानी कि टू एल एन हो गया, ठीक है, then consider triangle OLN, एक अपने को एक triangle consider करना है जो है OLN, ठीक है, okay, तो come to this triangle, ये जो triangle है इधर आजा, okay, triangle यहाँ पर consider किया है OLN, OLN, ठीक है, ये triangle consider किया है, तो sin theta बराबर क्या रहेगा, आपको 10th में हो गया है, 12th में हो गया है, साइन थीटा इज इक्वल टू एल एन यानी कि बेस डिवाइडेड बाय हाइपोटेनियस ओ एन, ठीक है, ऐसे जो ट्राइंगल रहते हैं ये ट्राइंगल में क्या रहता है
in the such type of triangle OLN, sin theta, है ना, sin theta का जो formula रहता है, आपको log table में मिल जाएगा, sin theta is nothing but base upon hypotenuse. तो इसमें base क्या है, ये triangle में OLN में, LN is nothing but base and ON is nothing but the hypotenuse. Understand? तो this ON ये जो distance है ये कितना है d, this distance is nothing but d. ON ये जो distance है कितना है d है. Come to this point. Consider triangle OLN. ठीक है. तो sin theta is equal to LN upon ON. Sin theta बराबर क्या रहता है LN upon ON रहता है. ये आपको मैंने कहा कि log table में मिल जाएगा या कोई book में भी मिल जाएगा कि base upon hypotenuse रहता है. हाँ okay. तो ये ON नीचे है, इसकी side change कर दो, ऊपर आ जाएगा. ON into sin theta is equal to क्या हो जाएगा LN. मैंने वही लिखा है LN is equal to ON into sin theta. LN is equal to ON into sin theta. ठीक है. LN is equal to ON into sin theta. Come to the point. Sin theta बराबर क्या रहेगा फिर LN upon ON. यहाँ पर ON जो है इसको ऊपर ले लो. ON into sin theta is equal to LN. तो LN बराबर रहेगा ON into sin theta. But what about this ON? ON की क्या है? D है. ठीक है. अगर आप डायग्राम देखते हैं तो वहां पर अभी मैंने आपको कहा कि D यानी कि क्या रहता है? इंटर प्लेनर डिस्टेंस. यहाँ पर जो ON है वहां पर ये D put up करो, therefore we can get LN is equal to D into sin theta. LN is equal to D into sin theta. अब ये जो वैल्यू है ये क्या करना है आपको, इक्वेशन 3 जो है उसमें आप अगर put up करते हैं, if you put up this value in equation number 3, यानी कि जहां पर LN है वहां पर क्या करने का, D sin theta put up. तो आपको क्या मिलेगा फिर, देखो यहाँ पर है n lambda is equal to 2ln, है ना, 2ln है. तो ln की बजाय क्या रखने का फिर, d sin theta. तो आपका जो इक्वेशन 3 है वो क्या हो जाएगा, n lambda is equal to 2d sin theta. n lambda is 2d sin theta. ये जो इक्वेशन है, this equation is known as a Bragg's equation. n lambda is equal to 2d theta. ये जो इक्वेशन इसको क्या कहते हैं, ब्रैग्स इक्वेशन ऐसा कहते हैं. तो ये जो इक्वेशन, दिस इक्वेशन इज यूज्ड टू कैलकुलेट इंटरप्लेनर डिस्टेंस डी प्रोवाइडेड दैट वेवलेंथ लैम्डा एंड एंगल ऑफ इंसिडेंट थीटा आर नोन. दिस इक्वेशन आल्सो हेल्प अस टू स्टडी द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ क्रिस्टल. दिस एन लैम्डा इज इक्वल टू 2d sin थीटा. ये जो इक्वेशन इसको क्या कहते हैं, ब्रैग्स इक्वेशन कहते हैं. देखो ये ब्रैग्स इक्वेशन है. तो ब्रैग्स ने क्या किया है, ब्रैग्स ये साइंटिस्ट का नाम है, ठीक है, डब्ल्यू एल ब्रैग्स. तो ब्रैग्स ही कैन डिराइव एन इक्वेशन टू शो द रिलेशनशिप बिटवीन वेवलेंथ ऑफ एक्सरे एंड इंटरप्लेनर डिस्टेंस लैम्डा और इंटरप्लेनर डिस्टेंस डी, इनमें क्या रिलेशन रहता है ये ब्रैग्स ने बताया. जो इक्वेशन n लैम्डा इज 2d sin थीटा है उसको कहते हैं ब्रैग्स इक्वेशंस. तो इसके लिए उसने क्या किया, ब्रैग्स ने क्या किया है, ही कैन कंसीडर द नंबर ऑफ क्रिस्टल प्लेन्स. ये क्रिस्टल प्लेन है, p q r, है ना, क्रिस्टल प्लेन. और ये कैसे है, पैरेलल है विद वन अनदर. और इनमें का जो डिस्टेंस रहता है वो रहेगा d, स्मॉल d.
तो वेन एक्सरे, ये है इंसिडेंट बीम ऑफ एक्सरे, जब एक्सरे क्रिस्टल प्लेन पर गिरते हैं तब क्या होता है, सम एक्सरेज आर रिफ्लेक्टेड फ्रॉम फर्स्ट क्रिस्टल प्लेन, उसमें से कुछ जो एक्सरे है ना फर्स्ट क्रिस्टल प्लेन से रिफ्लेक्शन हो जाता है उनका, जिसमें एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन सेम रहता है, यानी कि अगर 35 है ये भी 35 होगा, 45 है तो ये भी 45 होगा, राइट, ठीक है। लेकिन कुछ जो एक्सरेज है, सम एक्सरेज दे बी एब्जॉर्ब्ड बाय फर्स्ट क्रिस्टल प्लेन एंड रिफ्लेक्टेड फ्रॉम सेकेंड क्रिस्टल प्लेन, लेकिन कुछ जो एक्सरेज है वो क्या हो जाते हैं, सेकेंड जो क्रिस्टल प्लेन है उसमें से क्या होता है, रिफ्लेक्शन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किया फिर अपने, वी कैन ड्रॉ दिस ओ एन, एक अपने ड्रॉ किया है, और ये ओ एल और ओ एम ये परपेंडिकुलर ऐड किया है। यहाँ पर जो सेकेंड जो क्रिस्टल प्लेन है, ये जो सेकेंड क्रिस्टल प्लेन है, यू कैन ट्रेवल मोर डिस्टेंस देन फर्स्ट, ये फर्स्ट जो है क्रिस्टल प्लेन है उससे ये सेकेंड जो क्रिस्टल प्लेन है उससे ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल किया है। तो कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है ज़्यादा, तो यहाँ से अगर ये परपेंडिकुलर डाल देते हैं दिस, और इधर से परपेंडिकुलर डाल देते दिस, अब ये दोनों भी सेम हो गए यहाँ से अगर कंसिडर किए तो एल एन प्लस एन एम, इतना डिस्टेंस उसने ज़्यादा ट्रैवल किया है, तो इसको कहते हैं पाथ डिफरेंस, द डिफरेंस है ना, तो ये क्या पाथ डिफरेंस है, इसको डिलीट करते हैं सिंबल डेल से, तो डेल बराबर क्या आएगा फिर एन एल एल एन प्लस एन एम, पाथ डिफरेंस डेल इज इक्वल, ठीक है। लेकिन ये हियर टू ट्राइंगल्स विल बी सिमिलर ट्राइंगल्स, यहाँ पर जो ये जो ट्राइंगल दो है, ट्राइंगल ओ एल एन और ये ट्राइंगल ओ एम एन, दीज आर सिमिलर, वाई सिमिलर, एक तो इनका जो एंगल है वो कितना है 90 है, इसका भी एंगल 90 है, ठीक है, इन मराठी जैसे अपन कहते हैं ना काटकोन त्रिकोण, तो ये वो टाइप के है। और इसमें एक बात क्या है कि दिस ओ एन जो रहता है हाइपोटेनियस कर्ण, ये दोनों का भी कैसा है सेम, तो इसलिए ट्राइंगल ओ एल एन इज इक्वल टू ट्राइंगल ओ एम एन, दोनों भी ट्राइंगल सेम है, अगर दोनों भी ट्राइंगल सेम रहेंगे तो ऑटोमेटिकली उनके जो साइड रहती है वो भी सेम रहता है, यानी कि एल एन और एन एम ये दोनों भी सेम रहेंगे, दोनों की लेंथ भी सेम रहेंगी, तो वी कैन पुट अप दैट वैल्यूज, इसलिए अपन ने क्या किया है वो जो वैल्यू है वो उसमें पुट अप की है, और ये जो डिस्टेंस है ओ एन दो क्रिस्टल प्लेन में का जो डिस्टेंस है वो कितना डी, जिसको कहते हैं इंटर प्लेनर डिस्टेंस, ये यहाँ पर अपने पुट अप कर दिया एल एन इज इक्वल टू एन एन, तो ये जो इक्वेशन दो था एन लैम्डा इज इक्वल टू एल एन, और ये जो एन एम है इसके बजाय एल एन रख दो, एन लैम्डा इज इक्वल टू एल एन हो जाता है। और अभी जैसे अपने एक ट्रायंगल कंसिडर किया कि ट्रायंगल ओ एल एन अगर अपन कंसिडर करते हैं तो उसमें क्या रहता है साइन थीटा इज इक्वल टू एल एन अपॉन ओ एन, ठीक है, एल एन जो है वो क्या है बेस अपॉन ओ एन हाइपोटेनियस, ये उसका फॉर्मूला रहता है साइन थीटा इज नथिंग बट बेस अपॉन हाइपोटेनियस, ये ओ एन जो है इसकी साइड चेंज कर दो आप, ओ एन ऊपर आ जाएगा, ओ एन इंटू साइन थीटा इज इक्वल टू एल एन, तो ये यहाँ पर क्या लिखा है वही लिखा है एल एन इज इक्वल टू ओ एन इंटू साइन थीटा, लेकिन ये जो ओ एन जो है ये कितना है डी है, इसलिए यहाँ पर ओ एन के बजाय रखने का डी, तो एल एन इज इक्वल टू डी इंटू साइन थीटा, ये रखेंगे आप इक्वेशन तीन में, तो इक्वेशन तीन जो है वो क्या था एन लैम्डा इज इक्वल टू, देखो इक्वेशन टू क्या था, दिस इज इक्वेशन टू एन लैम्डा इज इक्वल टू एल एन, एन लैम्डा इज इक्वल टू एल एन है ना, ये था, तो इसमें अगर आप पुट अप करते हैं तो क्या होगा फिर एन लैम्डा इज इक्वल टू टू डी साइन थीटा, और ये जो इक्वेशन है दिस इज नोन एज ब्रैग्स इक्वेशन, दिस इज नोन एज ब्रैग्स इक्वेशन, तो दिस इक्वेशन इज हेल्पफुल टू कैलकुलेट इंटरप्लेनर डिस्टेंस डी प्रोवाइडेड दैट वेवलेंथ लैम्डा एंड एंगल ऑफ इंसिडेंट थीटा है ना, ये थीटा और दिस वेवलेंथ आर नोन, अगर ये पता है तो वी कैन कैलकुलेट द इंटरप्लेनर डिस्टेंस डी, ये डी की जो वैल्यू है वो आप कैलकुलेट कर सकते हैं, तो दिस इक्वेशन हेल्प अस टू स्टडी द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ क्रिस्टल, एनी क्वेश्चन पार्टिसिपेंट?